हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मेरा नाम प्रगति गुप्ता है और मैं इलाहाबाद हाई कोर्ट स्टेनोग्राफ़र 2022 में सेलेक्टेड हूँ। आप सभी लोगों का इलाहाबाद हाई कोर्ट एग्ज़ामिनेशन 2024 का स्किल टेस्ट होने वाला है। स्किल एंड टाइपिंग टेस्ट और ग्रुप डी के मेंस एग्ज़ाम अब वही होने वाले हैं। प्री तो आप लोगों का हो चुका है। अब आप लोगों को ये कन्फ्यूज़न है, बहुत सारे कैंडिडेट्स को ये कन्फ्यूज़न है कि क्या टाइपिंग टेस्ट में बैक स्पेस की अलाउ होती है या नहीं, इस बैक स्पेस की का यूज़ कर सकते हैं या नहीं, उसको यूज़ करने से कहीं मेरे मार्क्स ना कम हो जाएं, कहीं कोई और बात ना हो जाए। तो इस कन्फ्यूज़न को आज हम क्लियर करेंगे। देखिए, बात करें अगर बैक स्पेस की, तो बैक स्पेस की का यूज़ आप लोग कर सकते हैं। बिना बैक स्पेस की यूज़ किए टाइपिंग कंप्लीट नहीं हो पाएगी, क्योंकि इतना एक्सपर्ट कोई होता नहीं है कि बिना बैक स्पेस के आप पूरा 250 वर्ड और 300 वर्ड एक बार में करेक्ट टाइप कर ले जाएं। ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। बैक स्पेस की आपकी वहाँ अलाउड रहेगी, आप कर सकते हैं यूज़, चाहे जितनी बार कर सकते हैं, उससे आपके मार्क्स पे कोई इफ़ेक्ट नहीं पड़ेगा। उस बैक स्पेस की को यूज़ करने से आपके मार्क्स कम या ज़्यादा होने वाले नहीं हैं। ऐसा बिल्कुल भी मिथ मत रखिएगा दिमाग में कि मैं बैक स्पेस मैंने ज़्यादा यूज़ कर लिया तो मेरे मार्क्स कम हो जाएंगे। ऐसा कुछ भी नहीं है। बैक स्पेस आप चाहे जितनी बार यूज़ कर सकते हैं। बस ये है कि अगर आप बैक स्पेस बहुत ज़्यादा यूज़ करेंगे तो आपकी स्पीड पे थोड़ा इफ़ेक्ट पड़ जाएगा, क्योंकि अगर आप बार बार प्रेशर में आके बैक स्पेस मतलब गलतियां कर रहे हैं और बैक स्पेस प्रेस कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं वो आपकी स्पीड पे थोड़ा इफ़ेक्ट तो डालेगा, लेकिन उससे आपके मार्क्स पे कोई इफ़ेक्ट नहीं पड़ने वाला है। इस टेंशन में बिल्कुल भी मत रहिए। चाहे जितनी बार बैक स्पेस की यूज़ करिए, लेकिन मेरा सजेशन ये है कि आप लोग अपनी टाइपिंग की प्रैक्टिस इतनी अच्छी करिए कि आपको बहुत ज़्यादा बैक स्पेस की प्रेस ना करना पड़े। थोड़ा बहुत तो करना पड़ेगा, बिना किए कोई नहीं कर लेगा टाइपिंग। मैंने भी यूज़ किया था, हर कोई करता है। तो बैक स्पेस की आपको यूज़ करनी है, वो आपकी पूरे टाइम ऑन रहेगी। बैक स्पेस पूरे टाइम आपका वर्क करेगा, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपको कोई प्रॉब्लम वहाँ नहीं होने वाली है कि बैक स्पेस नहीं प्रेस हो रहा है या काम नहीं कर रहा है, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। इस चीज़ के लिए बिल्कुल निश्चिंत रहिए। बैक स्पेस की आपका पूरे टाइम ऑन रहेगा, पूरे टाइम आप उसका यूज़ कर सकते हैं। आप मैटर टाइप करने के बाद दोबारा मिला सकते हैं कि मेरी कोई गलती हो गई हो, तो आप बैक स्पेस दबा के उसको सही कर सकते हैं। उन सब चीज़ों पे कोई दिक्कत नहीं है। आपके कोई मार्क्स नहीं कम होंगे, कोई मार्क्स ज़्यादा नहीं होंगे। बस आपको ये करना है कि आपको मैटर पूरा टाइप करके विद इन टाइम, यानी कि 10 मिनट का मैटर 9 साढ़े 9 मिनट के अंदर सबमिट करना है। बैक स्पेस आप चाहे जितनी बार यूज़ करिए, बट आपका मैटर पूरा टाइप होना चाहिए, पूरा सही टाइप होना चाहिए और विद इन टाइम सबमिट होना चाहिए। बैक स्पेस दबाने से कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है, बस आपकी स्पीड पे थोड़ा बहुत फ़र्क पड़ेगा। उसके लिए आप अच्छे से प्रैक्टिस करिए, प्रेशर को बियर करिए, क्योंकि एग्ज़ाम में एक अलग प्रेशर आएगा। वहाँ पे बहुत सारे कैंडिडेट्स होते हैं, बहुत ज़्यादा खटखट की आवाज़ होती है, हर कोई वहाँ टाइप कर रहा होता है, तो कीबोर्ड की आवाज़ इतनी ज़्यादा आती है कि थोड़ा बहुत इंसान डिस्टर्ब हो जाता है। उस चीज़ को ध्यान में रखते हुए अपनी टाइपिंग की स्पीड बहुत अच्छी बनाइएगा। 40 या उससे प्लस की स्पीड बनाइएगा। 30 और 25 की स्पीड में आपका वहाँ पे कल्याण नहीं होने वाला है। ये बात एकदम साफ साफ लिख के रख लीजिएगा। 40 की स्पीड आपको दोनों ही टाइपिंग टेस्ट में चाहिए, चाहे वो हिंदी की हो चाहे वो इंग्लिश की हो। 40 या उससे प्लस की स्पीड आपको बनानी है, और तभी आप बैक स्पेस ज़्यादा यूज़ करते हुए भी क्वालिफाई कर जाएंगे। और टाइपिंग की डिटेल्ड वीडियो मैंने अलग बना रखी है, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ। आप लोग वहाँ से जाके उस वीडियो को चेक कर सकते हैं कि आपकी और क्या प्रॉब्लम है। वहाँ से आप लोग अपनी कन्फ्यूज़न क्लियर कर सकते हैं। इसके अलावा आपको और कोई प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और साथ ही टेलीग्राम चैनल का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, वहाँ से आप मेरे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ जाइए। इसी के साथ मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।